हमारे अर्थ पर बारिश होती है, लेकिन स्पेस में एक ऐसा प्लेनेट है जहां आसमान से गिरते हैं डायमंड्स। और ये कोई मूवी का सीन नहीं है, ये साइंस है। हमारे सोलर सिस्टम में दो प्लैनेट्स हैं, यूरेनस एंड नेपच्यून। इन्हें कहते हैं आइस जियांट्स, लेकिन इनके अंदर जो होता है वो आइस से भी ज्यादा डेंजरस है। यहाँ प्रेशर इतना ज्यादा है और टेम्परेचर इतना हाई कि ये मीथेन गैस को तोड़ के कार्बन बना देती है। और अब ध्यान से सुनो, कार्बन जब एक्सट्रीम प्रेशर में आता है तो क्या बनता है? डायमंड। और साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग ये कार्बन कंप्रेस होकर छोटे छोटे डायमंड बनाता है और फिर वो नीचे की तरफ गिरते रहते हैं। लेकिन ये डायमंड सरफेस पे नहीं गिरते, ये गिरते हैं प्लेनेट के उस हिस्से में जहाँ प्रेशर और हीट इंसान को बस 1 सेकंड में ही क्रश कर दे। तो हाँ, स्पेस में तो ट्रेजर बरस रहा है, पर हम कभी उसे छू नहीं सकते। और सोचो, अगर डायमंड रेन अर्थ पे होती तो दुनिया कैसी होती।